यहाँ खड्डा था सर, ख्याल से खड्डा छोड़ दिया पीछे। इस तरफ रखना, इधर खड्डा है। हाँ भाई, काम कर रहे हैं भाई। हाँ मजे। बस बस बस। ये पानी कम है इधर। आगे पीछे गाड़ी नजर आ रही है आपको? वही गाड़ी है। हमारा डिफेंस का हाल है। ये हमारे डिफेंस का हाल है। देखिए लोग बोलते हैं डिफेंस। इस टाइम हम गुजर रहे हैं मेन सबा से। अगर ये राहत का मसला, ये राहत का मसला आ गया। देखिए ये राहत का मसला का हाल हमारे पास ही आ गया। हाँ, हम रोज जाते थे घूमने, चीज़ों ने बोला आज हम आपके पास आते हैं। चेक करो, जम भी नहीं नजर आ रहा। ये देखें जी, ये फॉर्च्यूनर। ये वो है ना, टीवी में आता है। ये कौन है? ये कोई नहीं। आज रक्षा आएगा नहीं, पैदल ही जाओ आराम आराम। आगे जाना है, पीछे जाना है। अच्छा चल। प्लग में पानी चला गया, प्लग में पानी चला गया। आराम से। बारिश आएगी तो पानी तो आएगा ना। गाड़ी चलाने का बड़ा तरीका क्या है, रिक्शा चलाने का? हाँ, बंद नहीं होगा कभी चलाना। सही है, आराम ना, मुझे कोई बात नहीं, टेंशन वाली बात नहीं है। ये देखो, ये करोला का हाल है। यहाँ से उठे आते हैं बिल्कुल आराम से। अच्छा, बिल्कुल आराम से गाड़ी के पीछे पीछे। ख्याल से ये गाड़ी सामने से आ रही। नाले के उसमें भी जाना था, थोड़ा डीप है। ये खयाबान मुहाफिज। पंप नहीं चला है, बंद किए हैं।
साइड पे लगी थी, साइड पे लगी। नाले की पत्थर की तरफ पता नहीं। और पानी खत्म। यहाँ पानी की वो चीज़ नहीं है जो वहाँ का। ये रास्ता सही है था, जिस रास्ते से वो आया ना, ये ज़बरदस्त रास्ता है। रास्ते सारे पता है एक बार आई है पूरी कराची रह जा कहीं पे भी, नो टेंशन। ये देखो ये हाल ये यहाँ से मुड़ जाओ। गाँव में जाऊँ। हाँ, सीधे आपके पहली गली है ना। मेरा भाई क्या हो गया? बिल्कुल आराम है। पानी का दबाव है। हाँ, वो बंगला है, कौन सा? वो सामने काले गेट सफेद गेट वाला। वाला गया था। हाँ ना, सफेद के बराबर वाला, ब्राउन वाला। ये इसके ऊपर लगा दिया, बंद नहीं करना रक्षा।